हाय फ्रेंड्स, हमारे मिनी ब्लॉग में आज आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बनाने वाले हैं अजवाइन की पानी अपने बेबी के लिए, या बड़ों के लिए भी आप बना सकते हैं या बेबी के लिए बना सकते हैं। सबको उतना ही फायदा करता है और सर्दी जुकाम में बच्चे को बहुत ज़्यादा राहत मिलती है अजवाइन के पानी पीने से। मेरा बेबी 1 साल से कम है, तो इसको हम रोज कम से कम 5 चम्मच अजवाइन के पानी पिला सकते हैं। इसको बनाने के लिए हम आगे आपको वीडियो में बताते हैं। तब तक के लिए आप बने रहिएगा वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। आगे हम आपको वीडियो में दिखाते हैं। सबसे पहले हम एक पैन को लेंगे, इसमें हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। ये देखिए दूसरा कप पानी। अब हम इसको ऑन कर लेंगे। और ये 2 कप पानी में हम 2 चम्मच अजवाइन को डालेंगे। दो चम्मच अजवाइन हम डाल दिए हैं इस पानी में, और इस पानी को 5 से 7 मिनट तक के लिए उबालेंगे। इसमें हम टाइमर लगा देते हैं 5 मिनट के लिए, फिर इसके बाद 2 मिनट और कर देंगे। अजवाइन के पानी पीने से सभी को बहुत राहत मिलती है। अगर आपको पाचन में कोई दिक्कत हो रहा है, आप खाने अच्छे से नहीं पच पा रहा आपका खाना, तो आप उसमें भी अजवाइन के पानी सुबह सुबह खाली पेट पी सकते हैं इसी तरह से बना के, और इसमें नमक ऐड करके। ये बहुत काफ़ी फायदेमंद होता है। अब देखिए मेरे अजवाइन के पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसे 5 मिनट तक उबालेंगे। देख सकते हैं आप, ये अजवाइन का पानी अच्छी तरह से उबल चुका है, इसका कलर भी आ गया है। अब इस अजवाइन के पानी को निकालते हैं। इस अजवाइन को पानी को अच्छी तरह से हम छान लेंगे। इसके बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे। देख सकते हैं आप, कितना अच्छा कलर आया हुआ है। ये देख सकते हैं अजवाइन का पानी अच्छे से बन चुका है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। आप चाहे तो कोई भी नमक ऐड कर सकते हैं इसमें, लेकिन हम इसमें सेंधा नमक ही यूज करेंगे, क्योंकि सेंधा नमक बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा होता है। स्वाद अनुसार इसमें हम सेंधा नमक को यूज करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर हम अपने बेबी को देंगे। इससे इसको काफ़ी राहत मिलेगा। सर्दी जुकाम में काफ़ी फायदा करता है ये अजवाइन का पानी। सबके लिए फायदेमंद की चीज़ है ये। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।